दोस्तों, क्या आप जानते हैं भारत में एक ऐसा भी राज्य है जहां न तो रेलवे लाइन है और न ही रेलवे स्टेशन। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। भारत का वह राज्य जहां रेलवे लाइन और रेलवे स्टेशन नहीं है। सिक्किम भारत का एकमात्र राज्य है जहां कोई रेलवे लाइन या रेलवे स्टेशन नहीं है। सिक्किम पूर्वोत्तर भारत में स्थित एक पहाड़ी राज्य है। यहाँ की भौगोलिक स्थिति, माउंटेन्स एंड वैलीज के कारण अब तक रेलवे लाइन नहीं बिछाई गई, लेकिन सरकार नए रेलवे प्रोजेक्ट पर काम कर रही है ताकि सिक्किम को रेल नेटवर्क से जोड़ा जा सके।